ये नना जड़े अच्छा तो ये भोजी करेंगे आप। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू ए न्यू ब्लॉग। तो बर्तमान मुझे खंडाधार जोटा कि आप जानते केन्दुझर गोटे अच्छी खंडाधार आ गोटे अच्छी सुंदरगढ़ रे। तो बर्तमान मुझे सुंदरगढ़ जोटा कि कह जाए बणे खंडाधार। तो चलतु आज एक्सप्लोर करवा पूरा बणे खंडाधार। तो देखिपे खंडाधार वाटरफॉल को एंट्री करने पूर्व ये टिकेट काउंटर अच्छी। तो देखिपे आम टिकेट काटलु तो पर पर्सन हूँ 25 टंका आउ बाइक पाई हूँ 30 टंका एंट्री फी लगे। तो चलतु जीवा भीतर को देखा कौन केमती रही। चलो भाई दूर भ्यूटा पूरा अलग प्रकार। देखिपे से पहाड़ा पूरा सेपटे अच्छी उपरे से ऊपर पानी पड़ू तलू। आदि आप 4 व्हीलर नहीं कि आसती पार्किंग व्यवस्था अच्छी। आउ देखिपे दुकान फुकान सब अच्छी। पूरा अलग प्रकार व्यू रे भाई। तो देखिपे ये हूँ पूरा खंडाधार मैप। साइड रे सब दुकान बसची देखिपे सेपटे बहुत बढ़िया डेकोरेट कराई। गोटे रेस्टोरेंट अच्छी। तो देखिपे ये हूँ मुख्य गेट। तार लेफ्ट साइड रे भल गार्डन अच्छी। आउ सेपटे हूँ आमर खंडाधार वाटरफॉल देखिपे। तो ये हूँ गेट लेफ्ट साइड रे एंट्री होची। तो चलतु भीतर को जीवा। तो देखिपे एंट्री करू करू ही लेफ्ट साइड रे टॉयलेट अच्छी लेडीज और जेंट्स मान पाई। तो नो प्रॉब्लम अबाउट टॉयलेट। कटेज गुड़ाक बहुत बढ़िया विजिबल, बहुत बढ़िया व्यू। तो प्लास्टिक को ना बहुत बढ़िया गोटे इनिशिएटिव। तो देखिपे यू पाखापाखि 2 किलोमीटर चलिकी ऊपर को जीवे वाटरफॉल पाक को। दुटा स्टॉल लगी। तो आपण ये बहुत बढ़िया पोज रे फोटो उठी पारे। आउ सेपटे अच्छी बनभोजी करने स्थान अच्छी। तो चलतु देखा केमती कौन सुविधा अच्छी। सेपटे बहुत जगह अच्छी आपण भोजी करने आसीपारे। ये छोट छुआ मान एडवेंचर पार्क अच्छी।
पारे ये टिकेट नहीं कि जापारे भीतर को। एडवेंचर पार्क रे विभिन्न प्रकार एक्टिविटी हो पार, रोप एक्टिविटीज, जीप साइकेल, जीप लाइन, विभिन्न प्रकार एक्टिविटी अच्छी। तो आपड़ ये छोट छुआ मान एक्टिविटी करें पारे। तो देखिपे ऊपर लिखाई 904 प्लस पाहाच अच्छी। तो देखा चलतु केते दूर सत। वाह तो आहरी पाखापाखि 400टा स्टेप बाकी रहा। देखा आउ केते समय लगुच। बर्तमान पाहाच गुड़िक पूरा ऊपर को पूरा अच्छी। आउ किछि दूर रहा वाटरफॉल देखिपे से देखा सेटा अच्छी वाटरफॉल। अल्प बाट रहा। तो आउ किछि पाहाच रहा वाटरफॉल पाखु पहुँचापी। यू आग को जापारे नहीं, बैरिकेड दिखाई। तो यही पाखर ही आप पूरा वाटरफॉल रो व्यू नहीं पारे। सेपटे लिखाई नो एंट्री डेंजरियस। भाई 244 मीटर माने केते ऊपर अनुमान करि पड़थो पूरा।